व्हाट्स अप गाइस, जैम इज हियर एंड वेलकम बैक टू द चैनल। सो अगर आप मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ रहे हो एंड बेस्ट स्मॉल फॉर्म फैक्टर मैकेनिकल कीबोर्ड मतलब 60% कीबोर्ड ढूंढ रहे हो एंड अगर आपका बजट 2000 प्राइस कैटेगरी का अंदर है तो इंडिया में आपको दो ऑप्शन मिलेगा। एक है ANT स्पोर्ट्स की तरफ से कीबोर्ड जिसके बारे में ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप चाहो तो देख सकते हो। एंड ये एक है कॉस्मिक बाइट की तरफ से। सो ये दोनों ही 2000 प्राइस कैटेगरी के अंदर है, बट इसका प्राइस 200 रुपीज़ से 400 रुपीज़ ज़्यादा होगा। मैं रिकमेंड करूँगा आप ये वीडियो कम्प्लीटली देखिए, क्योंकि मैं इस वीडियो में इस कीबोर्ड को रिव्यू करूँगा एंड उस कीबोर्ड से कंपेयर भी करूँगा, तो आप इजीली डिसाइड कर सकते हो कौन सा वाला कीबोर्ड आपके लिए बेस्ट होगा। सो या वॉच द एंटायर वीडियो एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। सो फर्स्ट बात करते हैं बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलेगा। सो बॉक्स के अंदर आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाएगा एंड एक नॉन ब्रेडेड केबल मिल जाएगा। सो अगर ब्रेडेड होता तो बेहतर होता इस प्राइस रेंज पर स्पेशली, बट केबल की क्वालिटी ठीक ठाक है एंड ये केबल सफिशिएंट लॉन्ग भी है 1.7 मीटर के आसपास। एंड ये जो कीबोर्ड की बिल्ड क्वालिटी है या इट्स एब्सोल्युटली अमेजिंग एंड जो कीबोर्ड की लुक एंड फील है वो बहुत ही अमेजिंग है। स्पेशली मुझे 60% कीबोर्ड अच्छे लगते हैं, बट ये वाला जो कीबोर्ड आप देख रहे हो ये एक्चुअली 65% कीबोर्ड है। इसमें 5 कीज़ एक्स्ट्रा हैं। ANT की जो कीबोर्ड है वहाँ पर 60 कीज़ मिल जाएगा, बट यहाँ पर 5 कीज़ एक्स्ट्रा है जो कि बहुत ही हेल्पफुल भी होता है। बट अगर मैं लुक्स के बारे में बात करूँ तो ANT के जो कीबोर्ड है वो बहुत ही अमेजिंग है। एंड अगर मैं इस कीबोर्ड का बिल्ड क्वालिटी एंड डिज़ाइन के बारे में बात करूं तो ये कीबोर्ड कम्प्लीटली प्लास्टिक बिल्ड है, बट बहुत ही सॉलिड प्लास्टिक की है। सो कॉस्मिक बाइट की ये कीबोर्ड पर ब्लू स्विचेस अवेलेबल है। सो ब्लू स्विचेस क्लिकी साउंड प्रोड्यूस करते हैं एंड ANT स्पोर्ट्स के जो कीबोर्ड है वहाँ पर रेड स्विच अवेलेबल है। सो रेड स्विच वाइट साउंड प्रोड्यूस करते हैं, बट यहाँ पर एक्चुअल क्लिकी साउंड जो होता है मैकेनिकल कीबोर्ड में वो आपको मिलेगा एंड जो फील है बहुत ही अमेजिंग है। सो टाइप करने में बहुत ही अच्छा लगता है। सो यहाँ पर थोड़ा साउंड टेस्ट कर लेते हैं जो मैकेनिकल कीबोर्ड की मेन इंपॉर्टेंट है। इस कीबोर्ड पर आपको कोई भी एलिवेटर देखने को नहीं मिलते है, बट इसका डिज़ाइन ही ऐसा है, आपको एलिवेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। बट अगर देता तो अच्छा होता, बट यहाँ पर उस ऑप्शन नहीं है। बट ANT स्पोर्ट्स की जो कीबोर्ड है वहाँ पर एलिवेटर के ऑप्शन है एंड इसका जो डिज़ाइन है वो एंगल है, थोड़ा एंगलिश टाइप है जैसा आप देख सकते हो साइड पर। इस कीबोर्ड के पीछे की तरफ एक स्विच मिल जाएगा। इस स्विच से आप क्विकली कीबोर्ड की बैकलाइट ऑन या ऑफ कर सकते हो एंड यहाँ पर इस कीबोर्ड पर हर एक स्विच 8GB है, मतलब हर एक स्विच को आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, कलर कस्टमाइज कर सकते हो एंड एक कम्प्लीटली कस्टमाइजेबल है। बट ANT स्पोर्ट्स की जो कीबोर्ड है वो वहाँ पर आप हर एक कीज़ 8GB नहीं है, हर एक कीज़ को कस्टमाइज नहीं कर सकते हो या कंप्लीट कीबोर्ड को एक सिंगल कलर पर सेट भी नहीं कर सकते हो। सो इस कीबोर्ड का ये एक प्लस पॉइंट है। इस कीबोर्ड का जो कीज़ लेआउट है, मतलब कि इसका डिज़ाइन है, मेरा फेवरेट नहीं है, बट ANT स्पोर्ट्स की जो कीबोर्ड की लेआउट है वो बहुत ही अमेजिंग है। वो दोनों तरफ से दोनों साइड के आइडेंटिकल हैं, सो देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। बट इस कीबोर्ड पर फंक्शन ज़्यादा है, इसीलिए ये कीबोर्ड मैं करंटली यूज़ कर रहा हूँ एंड यहाँ पर विंडोज़ कीज़ को लॉक करने का ऑप्शन भी है। सो अगर आप गेमिंग के लिए इसको यूज़ करते हो तो बहुत ही हेल्पफुल है एंड ये होना चाहिए स्पेशली गेमिंग कीबोर्ड पर। सो अब बात करते हैं इसका 8GB के बारे में। सो गेमिंग कीबोर्ड पर ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है एंड अगर आप स्पेशली एस्थेटिक डेस्क सेटअप बिल्ड कर रहे हो तो कलर चेंजिंग ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर हर एक कीज़ इस कीबोर्ड पर 8GB है, मतलब हर एक कीज़ को आप डिफरेंट इंडिविजुअली कलर चेंज कर सकते हो। बट ANT स्पोर्ट्स की जो कीबोर्ड है वहाँ पर हर एक की 8GB नहीं है। सो इस कीबोर्ड का एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है एंड स्पेशली मुझे एस्थेटिक वाला कलर अच्छे लगते हैं। मैं मेरा डेस्क सेटअप पर एस्थेटिक कलर यूज़ करता हूँ, तो इस कीबोर्ड पर वो इजीली आप कर सकते हो।
इस कीबोर्ड को कस्टमाइज़ करने के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। मैं डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हो। एंड अब बात करते हैं आपको कौन सा वाला कीबोर्ड लेना चाहिए, NT स्पोर्ट्स की कीबोर्ड या कॉस्मिक बैट की ये वाला कीबोर्ड। एक्चुअली कॉस्मिक बैट की ये कीबोर्ड 65% कीबोर्ड है एंड NT स्पोर्ट्स की जो कीबोर्ड है वो 60% कीबोर्ड है। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड डिलीट बटन एंड एरो कीज मिल जाता है, बट NT स्पोर्ट्स पर अवेलेबल है बट वो सेकंड ऑप्शन पर है। सो आपको फंक्शन की प्रेस करके उस की को यूज़ करना होगा। एंड जो मेन डिफरेंस लगा मुझे इस दो कीबोर्ड के अंदर वो है कस्टमाइजेशन। कॉस्मिक बैट की ये कीबोर्ड ज़्यादा कस्टमाइजेबल है अकॉर्डिंग टू कलर चेंजिंग एंड मैक्रो सेटिंग। यहाँ पर बहुत सारा मैक्रो मिल जाता है। सो ये कीबोर्ड ज़्यादा कस्टमाइजेबल है। सो कौन सा वाला कीबोर्ड आपको लेना चाहिए? मैं इस कीबोर्ड को ज़्यादा यूज़ कर रहा हूँ उस कीबोर्ड से, क्योंकि एस्थेटिक लुक में ये ज़्यादा अच्छा लग रहा है बैकलिट ऑप्शन ऑन करके, क्योंकि यहाँ पर आप कंप्लीट कीबोर्ड को एक सिंगल कलर पर सेट कर सकते हो बट ANT कीबोर्ड पर सेट नहीं कर सकते हो। बट लुक्स के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ANT स्पोर्ट्स की कीबोर्ड ज़्यादा अच्छा है देखने में एंड ये वेरी करते हैं पर्सन टू पर्सन। मुझे ANT स्पोर्ट्स की लुक ज़्यादा अच्छा लगता है इस कीबोर्ड से, बट ANT स्पोर्ट्स की कीबोर्ड ज़्यादा कस्टमाइजेबल नहीं है। बट यहाँ पर कॉस्मिक बैट की ये वाला कीबोर्ड फुल्ली कस्टमाइजेबल है। सो अगर आप कस्टमाइजेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कलर चेंजिंग आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये वाला कीबोर्ड आपके लिए बेस्ट रहेगा। बट इसका प्राइस 200 से 400 रुपये ज़्यादा पड़ेगा। सो ये था कंप्लीट वीडियो अबाउट दिस टू कीबोर्ड्स एंड आई होप आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा होगा। सो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा एंड या थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव ए गुड डे।